तो है गाइस, आज हम हमारी फिश देख रहे थे। जब भी हमारे को बाहर से आवाज आती है हमारे सब्सक्राइबर की, फिर हम आके देखते हैं तो ये हमारे सब्सक्राइबर छोटी सी चिड़िया लाए थे। मैंने इनसे कहा इसका साथी कहाँ है, तो ये कह रहे थे उड़ गया। तो फिर हमने इसको फटाफट से दाना खिलाया। आप सभी देखो ये कितनी खूबसूरत है। और ये मेरे से कह रहे थे ये अकेली मेरे घर पे बहुत बोर हो रही थी और सुस्त भी हो रही थी। तो मैंने कहा ठीक है, मैं इसको ले जाकर मेरे घर वाली चिड़िया में डाल दूंगा। आप आके दोनों चिड़िया ले जाना। फिर मैंने इनके पिंजरे में से निकाल के मेरे पिंजरे में डाल दी। और ये कह रहे थे कि आप बहुत अच्छी वीडियो बनाते हो।